नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका संस्कृति यूनिवर्स में। आज हम जानेंगे कि हम जम्हाई क्यों लेते हैं। जम्हाई लेना एक सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन इसका वैज्ञानिक कारण क्या है। अक्सर हम थकावट या बोरियत के समय जम्हाई लेते हैं, लेकिन इसका कारण सिर्फ यही नहीं है। वैज्ञानिकों का कहना है कि जम्हाई लेने से हमारे मस्तिष्क को अधिक ऑक्सीजन मिलती है और मस्तिष्क को ठंडा रखने में मदद होती है। जब हम जम्हाई लेते हैं तो गहरी सांस लेते हैं, जिससे हमारे दिमाग को ताजगी मिलती है। इसके अलावा जम्हाई एक सामाजिक संकेत भी हो सकता है। यह दर्शाता है कि हम आराम करना चाहते हैं या थके हुए हैं। ऐसे ही और रोचक तथ्यों के लिए हमारे YouTube और Instagram पेज संस्कृति यूनिवर्स को सब्सक्राइब और फॉलो करें। धन्यवाद।